बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आई एम मोहम्मद सिद्दीक काफी गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज लतीफाबाद हैदराबाद। टुडे आई एम गोइंग टू डिलीवर लेक्चर ऑन द फोटोसिंथेसिस। एज यू नो वेरी वेल, आई हैव ऑलरेडी इंट्रोड्यूस्ड अबाउट द फोटोसिंथेसिस इन लास्ट लेक्चर। फोटोसिंथेसिस कहाँ पे होता है, किस तरीके से होता है, ये हम डिस्कस करके हैं। अब इस जगह पे हम देखेंगे कि फोटोसिंथेसिस के दो स्टेप्स होते हैं। वन इज द लाइट रिएक्शन एंड अदर इज द डार्क रिएक्शन। लाइट रिएक्शन ऑलवेज अकर, दिस इज क्लोरोप्लास्ट, ऑलवेज अकर एट द ग्रेना एंड दिस इज अ सिंगल पार्ट ऑफ ग्रेना, दिस इज नोन एज थैलाकोइड। This is thylakoid, and you can see this is a thylakoid membrane. Light reaction always occur at this thylakoid membrane. This is a thylakoid quite membrane, and on the thylakoid membrane there is availability of this photosystem 2 and photosystem 1. This photosystem possesses a number of pigments. That number of pigments are known as antenna complex. Antenna complex absorbs sunlight, and that possesses a number of pigments. This is known as a reaction center also, and this is an antenna complex. This is chlorophyll A, chlorophyll B, carotenoid, and a number of other pigments are available. These all pigments are collectively known as an antenna complex. Antenna complex. Absorption of light is concerned with this antenna complex that located on the photosystem, and photosystem is present on the thylakoid membrane. And thylakoid membrane is the part of thylakoid, or we consider grana. And this is a reaction center. It absorbs the photons. Sunlight absorbs photon, emits from the sunlight photon, and photon absorbed by the antenna complex system. This is known as a molecular pigment system, or we can say the antenna complex system. Here breakdown of water occur. Here breakdown of water occur. That's known as photolysis. Photolysis always occur in the presence of sunlight. Blue and green light is very important. Blue and red light is very important for the photolysis. Once again, blue and red light is responsible to break the water molecule, and it emits the electrons. This is the electron. Two electrons emit from the one water molecule. Here we are moving towards the reaction system in photosystem. Photosystem are of two types. One is the photosystem 1, another is the photosystem 2. Already we have discussed photosystem 1 is smaller in size, and photosystem 2 is a little bit larger in size. And also we can say the photosystem 2 and 1, photosystem PS system, that is named on the basis of absorption of sunlight. It absorbs the sunlight and break the water and excite the electrons here. Here we are concerned, you can see this is a water molecule. This water molecule break in the presence of sunlight by the help of, this is a chloroplast light reaction. We are concerned with this light reaction. In next lecture we will discuss about the Kelvin cycle, sunlight and this one. Here just breakdown of water occur. Breakdown of water occur in light reaction in the presence of sunlight and chlorophyll. Carbon dioxide is not involved. Completely carbon dioxide is not involved. Means completely emit the carbon dioxide from your mind. That light reaction do not utilize carbon dioxide completely. Light reaction do not use, while the dark reaction required the carbon dioxide. Here we can see this is breakdown of water. This is known as photolysis process. Photolysis
process, you can say. Water break and it emits two electrons that utilize into the photosystem and excites that absorbed by the primary acceptors. And other one is a two half oxygen molecule, or we can say the oxygen molecule. That oxygen molecule release out. There is two ways. Either plant use into the respiration. Either plant use in respiration, or it release out. So release. So इसके दो main mechanism है. Water टूटेगा उसमें से तीन चीजें निकलेंगी. One is half oxygen molecule, two electrons, and other is a hydrogen ion. Two things that utilize in this process. One is the two electrons, and other one is the two hydrogen. While oxygen release out, plant या तो अपनी respiration में use करता है, या इजाफी oxygen होती है तो फिर release out करता है. तो इस वजह से प्लांट दिन में भी और रात में भी रेस्पायरेशन और फोटोसिंथेसिस दिन में और रेस्पायरेशन 24 आवर्स प्रोसेस करता रहता है. दिन में प्लांट को जो ऑक्सीजन मिलती है वो अपने रेस्पायरेशन से, सॉरी फोटोसिंथेसिस से, और रात के टाइम कहाँ से मिलती है, जो है एटमॉस्फेयर से वो ऑक्सीजन एब्जॉर्ब करता है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड का प्रोसेस स्टॉप हो चुका होता है फोटो जो है रेस्पायरेशन इस वाला फोटोसिंथेसिस वाला. तो ये पीएस टू पे पहले वाटर ब्रेक होगा और दो इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब करेगा कौन, फियोफाइटिन एब्जॉर्ब करेगा. फियोफाइटिन, फियोफाइटिन जिसको हम कहते हैं प्राइमरी एक्सेप्टर, प्राइमरी एक्सेप्टर इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब करेगा और इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब करने के बाद इस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी अब लॉस होती जाएगी, रिलीज होती जाएगी. अब ये एनर्जी की वजह से पी क्यू प्लास्टोक्विनोन एब्जॉर्ब करेगा इसको, पी क्यू प्लास्टोक्विनोन एब्जॉर्ब करेगा इसको. फिर प्लास्टोक्विनोन किसी इलेक्ट्रॉन को मूव कराएगा साइटोक्रोम की तरफ, फिर साइटोक्रोम से इलेक्ट्रॉन्स आएंगे किसकी तरफ, पीसी प्लास्टोसाइनिन की तरफ. साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स एक सिस्टम है जो इलेक्ट्रॉन को एब्जॉर्ब करता है. फिर उसके बाद इलेक्ट्रॉन एनर्जी रिलीज कर देंगे, तो उस दौरान जो एनर्जी रिलीज होगी इस एनर्जी की वजह से कौन सी चीज बनेगी, एटीपी बनेगी. तो एटीपी जो बनती है वो किसकी वजह से, जब इलेक्ट्रॉन प्राइमरी एक्सेप्टर से मूव फ्रॉम फोटोसिस्टम टू टू फोटोसिस्टम वन आ रहा होता है, तो उस दौरान जो एनर्जी रिलीज होती है उस एनर्जी को यूज करते हुए कीमी ऑस्मोसिस की मदद से एटीपी की फॉर्मेशन होती है. वो मैं नेक्स्ट जो है स्टेप के अंदर दिखाता हूँ कि किस तरीके से. तो ये इलेक्ट्रॉन्स जो है ऊपर की तरफ जंप करेंगे और प्राइमरी एक्सेप्टर उसको एब्जॉर्ब करेगा और प्लस प्रोडक्शन की तरफ आएगा. अब ये प्रोडक्शन वाली जगह पे दो कंडीशंस हैं, या तो ये इलेक्ट्रॉन परमानेंटली यूज हो जाए, या उसके बाद जो है इलेक्ट्रॉन दोबारा इस सिस्टम के अंदर जो है आ जाए. अगर दोबारा इसके अंदर आ रहा है तो दिस इज नोन एज साइक्लिक साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन, और अगर जो है ये जेड लाइक स्ट्रक्चर में जा रहा है तो दिस इज नोन एज अ जेड स्कीम सिस्टम, और वी कैन से दिस इज अ नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन. अब इसमें से इलेक्ट्रॉन्स इमिट होंगे, ये देखें ये इलेक्ट्रॉन्स रिलीज होंगे और ये एन ए डी पी प्लस फॉर्म में अवेलेबल है. अब इसमें हाइड्रोजन ऐड होगा, ये हाइड्रोजन कहां से आया, ये वाला हाइड्रोजन जो इस जगह पर रिलीज हुआ था, ये वाला, ये हाइड्रोजन आयंस अवेलेबल है. अब ये हाइड्रोजन आयंस पहले अवेलेबल होते हैं स्ट्रोमा की तरफ, फिर ये मूव करते हैं किसके अंदर, थैलाकोइड मेम्ब्रेन के अंदर. थैलाकोइड मेम्ब्रेन के अंदर जब आते हैं तो सेंट्रल कैविटी को नाम दिया जाता है ल्यूमन, सेंट्रल कैविटी इज नोन एज अ ल्यूमन. अब उससे इलेक्ट्रॉन्स जो है ये हाइड्रोजन जो है ये आगे आकर किस जगह पे अवेलेबल है, ये इस जगह पे ये अवेलेबल है. अब ये NADPH और ये ATP, NADPH और ये इलेक्ट्रॉन्स और ये हाइड्रोजन. तो अब देखें साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन और नॉन साइक्लिक में क्या फर्क है. साइक्लिक में क्या होता है, सिर्फ ATP प्रोड्यूस होती रहती है, और नॉन साइक्लिक में क्या होता है, NADPH और ATP दोनों चीजें प्रोड्यूस होती हैं. तो NADPH और ATP दैट आर रिक्वायर्ड फॉर द केल्विन साइकिल. केल्विन साइकिल डार्क रिएक्शन के लिए किस चीज की जरूरत होती है, ATP और NADPH की. अब ये दोनों चीजें कहां यूज होंगी, केल्विन साइकिल में. फिर केल्विन साइकिल में क्या होता है कि इन दोनों चीजों को अरेंज. अब नेक्स्ट भी इस पिक्चर है, ये सेम है, आप देख सकते हैं इस जगह पे ये केल्विन साइकिल है, इसको NADPH और ATP रिक्वायरमेंट है, और ये NADPH और ATP दोनों जो है कहां से मिल रही है, ये कीमी ऑस्मोसिस का ये वाला प्रोसेस है. दिस इज नोन एज कीमी